ही जलवा। Our celebrities, politicians and sportsmen have never failed to leave us with memorable moments. Some were busy throwing tantrums, others were trying hard to enunciate English, and one was trying to digest a rather unusual object. Our very own PPP Secretary General Jahangir Badr tried his hand with poetry, but it didn't go as planned. नहीं तुम दिए हो डरते हो, मुझे बड़ा पुराना शेर है मुझे आपको। The biggest scandal of 2010 was the fake degree issue, and hats off to our politicians for giving the scandal an amusing twist. मेरा मौकिफ साफ है, डिग्री डिग्री होता है, वो असली हो या जाली। Just calling a degree fake or correct is acceptable, but calling a degree mashkook. We all know Chief Minister Shehbaz Sharif is an emotional man, but sometimes his emotions pour at the wrong time. At a ceremony, his display of his sensitive side almost left the mic in pieces. However, what former Federal Minister for Defence Production Kayum Jatoi said on national television might have come as the biggest shock. जी बताएं जब भी आपकी हुकूमत आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, इसके ऊपर करप्शन के क्यों चार्जेस लग जाते हैं? यार करप्शन पे हमारा हक नहीं है, औरों का है। ये बताइए कि आप कम क्यों करप्शन करते हैं, ज्यादा क्यों नहीं करते आप? टाइम कम मिलते हैं। 2010 was a landscape for political wrangling between the Punjab Governor Salman Taseer and Provincial Law Minister Rana Sanaullah. और यहाँ जो आपका वजीर है कानून का, वो दहशतगर्दों के साथ फिर रहा है असला लेके, और वहाँ वो इलेक्शन कैंपेन पे निकला हुआ है। गवर्नर साहब के बारे में अभी कोई मुसद्दका इतलाब नहीं है, और उनकी गुमशुदगी का जो मुहिमा है वो अभी तक जो है वो बाकी है। मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ भाई, मैं इधर ही हूँ, मियां शहबाज शरीफ मैं इधर ही हूँ। शेख ये असल में कब्जा करने चाहते हैं गवर्नर हाउस पे, वो उन पे कब्जा होता नहीं है उनको, वो कभी कभार वो दिन याद है जब वो आके यहाँ खाने खाते थे। And we can't leave 2010 without a mention of PPP Secretary Information Fauzia Wahab. When talking about Punjab Law Minister Rana Sanaullah's background, she had this to say. Rana Sanaullah ko apna manjan bechna hota hai. And Rana Sanaullah shot back, of course. मैं उनको उनको ये कहता हूँ कि वो अगर मेरा मंजन इस्तेमाल करेंगी तो उनके मुंह से फूल जड़ेंगे। We understand speaking English can sometimes be a tough task for our politicians, but talking in Urdu shouldn't be so hard. अगर वो पहले इस्लामाबाद प्रेसिडेंसी में थे तो इन्होंने कहा जी ये बंकर में बंद है, जब बाहरले मुल्क जाने लगे तो हर रोज बाहरले मुल्क चले जाते हैं। जो लोग इसमें मुलव्वस हुए बीबी की तस्वीर जलाने में या झंडे पाड़ने में, उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। और इनको एक और भी मैं बात कहना चाहता हूँ कि अगर आज आप हमारे कायदीन की तस्वीरें पाड़ेंगे तो कल हमारे से कोई तवक्को ना कीजिएगा। एंड देन देयर आर सम कंट्रोवर्सीज व्हिच बिकम लार्जर देन लाइफ विद द पैसेज ऑफ टाइम। You guessed it, we're talking about Veena Malik and Muhammad Asif. In a bid to have her 15 minutes of fame, actress Veena Malik tried to expose cricketer Muhammad Asif. During the mudslinging between the two, everyone else had a good laugh. Asif mujhse paise to lete rahe hain. Aapki gaadi mein kuch cheen ke nahi use kar raha tha. Ji. Am I right? And yes, I'm right. Abhi aap subah program mein keh rahi hain ki main ishq mein mubtala hoon. Kabhi aap keh rahi hain ki mujhe 100 rupees kar kar ke de dein. वो कॉल इनके के मुझे, मैं एक चप्पल पहनता था और इन्होंने जूते लेके दिए मुझे। Am I right? And yes, I'm right. In the end, we will leave you with a few words by our very own Lollywood actress Meera. अच्छा अच्छा ईदुल ईदुल अच्छा अच्छा ईदुल ईदुल अच्छा अच्छा अब कौन सी है? अच्छा अच्छा अजहा अच्छा अच्छा بسم الله الرحمن الرحيم
الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد توبة الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يلد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد توبة All our right. अभी खवातीन का कन्वेंशन हुआ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खवातीन का कन्वेंशन हुआ, उसमें करारदाद पेश की गई और करारदाद पेश करके आपको हैरत होगी ये सुनकर कि उस करारदाद में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को शाहजहां के खिताब से नवाजा गया और कुलसूम नवाज साहिबा को मुमताज महल डिक्लेयर किया गया। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो ये बात जाकर आप मुस्लिम लीग नून की किसी भी खातून रुकन कौमी असेंबली से पूछ ले। ये करारदाद पेश हुई है, अमीरुल मोमिनीन का खिताब काफी नहीं था कि अब शाहजहां का खिताब भी रखना है, मुमताज महल का खिताब भी रखना है और दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि उसी मुमताज महल के बैनर शाहजहां का छोटा भाई उतारता फिर रहा है, औरंगजेब आलमगीर का किरदार अदा कर रहा है। हमें इन झगड़ों में मत उलझाओ। जो चौधरी निसार साहब ने यहाँ बल्कि साहब लगाते हुए मुझे शर्म आ रही है उनके आगे, विग लगा के तो वो असेंबली में आता है आदमी, लीडर इनका बाल लगवा रहा है इंग्लैंड में, मुल्क के हालात तबाह हो रहे हैं, ये लीडर कैसे लीडर हैं? जब लोग या लीडर एग्जाइल में जाते हैं तो अपनी कौम के लिए किताबें लिखते हैं, अपनी मुश्किलात लिखते हैं, कौम को एक राह दिखाते हैं, ये लीडर गंजे जाकर बाल लगवा रहे हैं इंग्लैंड में, ये हाल है इनका। शहबाज शरीफ से पूछे कि लंदन या अमेरिका जाके किस चीज का इलाज कराता है, जब इसको गिरफ्तार किया था तो कमरे से सेक्सुअल की सेक्स करने की चीजें निकली थी, ये लीडर आने आपके पंजाब में जो हरकतें हो रही हैं इस वक्त, करप्शन इंतहा पे है, प्रोस्टिट्यूशन इंतहा पे है, हर रोज हर घर में मुजरे कराए जाते हैं, उसको नहीं रोक सकते ये लोग, ये शरीफ लोग हैं। रायवेंट का महल देखे इनका, दो फैक्ट्रियां लेकर चला था ये गंजा, आज 32 फैक्ट्रियां इसके पास, कहां से पैसा आया ये पूछे आप इससे, ये इल्जाम लगा रहा है यहां किसी शरीफ आदमी पे खड़ा होके, हमें पता है कि किसकी बेटी कैसे भागी थी, किसके साथ भागी थी, पिंडोरा बॉक्स मत खोले, हमारे पास भी बहुत सारा मवाद है, ओ शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और चौधरी निसार, तेरे को पूरा पिंडी जानता है, तू विग लगा के फिरता है मिस्टर बीन, अपना अपना मुंह बंद करो और अल्ताफ हुसैन के लिए ये मुगलजात ये गंदी बातें बंद करो, वरना तुम्हारा वो हशर होगा कि रायविंद के महल में बंद रहोगे, लाहौर के लोग मारेंगे तुम्हें, तुम लाहौर के लोगों के भी काबिल नहीं हो, लाहौर के लिए तुमने कुछ नहीं किया, पंजाब के लोग तुमसे तंग हैं, ये सियासत कर रहे हैं ये इतने बड़े बड़े एक्सपीरियंस लोग, ये यहाँ आके अल्ताफ भाई की पर्सनल लाइफ पे बात कर रहे हैं, ये तरीका होता है किसी सियासतदान का? ये दो दफा हुकूमत कर चुके हैं इस मुल्क पे, इनका ये हाल है, बाल लगवाते फिर रहे हैं सारे भाई, क्या लड़कियां फंसानी है, क्या कर रहे हैं, क्यों बाल लगवा रहे हो, बाल लगवाने का वजह क्या है, अब आवाम के मसाइल हल करो, बाल लगवा रहा बेवकूफ। All right.